बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह आपके और हमारे दस्तरखान को वसी और बाबरकत रखे, आमीन। आज मैं बना रही हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार लोबिया कीमा, जो बहुत ही टेस्टी होता है और जायके में बहुत ही लाजवाब। ज़्यादातर लोग खाली लोबिया का सालन बना के खाते हैं, लेकिन आज मैंने इसको कीमे के साथ बनाया है, जो हमारे अमूमन ये खाना बहुत शौक़ से खाया जाता है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी रेसिपी शेयर की जाए। तो ये मज़ेदार लोबिया कीमा किस तरह बन रहा है, चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने यहाँ पे 250 ग्राम कीमा, और इसके अलावा मैंने लिया है यहाँ पे 150 ग्राम लोबिया, जिसको मैंने 6 से 7 घंटे तक भिगोया था और देखें कितना सॉफ्ट हो गया है। इसके अलावा मैंने 100 ग्राम दही लिया है और 100 ग्राम मैंने कुकिंग ऑयल लिया है। 1.5 टेबल स्पून मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और 1.5 टेबल स्पून ही मैंने साबुत धनिया लिया है। 1 टेबल स्पून मैंने कुटी लाल मिर्च ली है। 1/2 टीस्पून मैंने हल्दी ली है। 1 टेबल स्पून नमक और 1 टीस्पून मैंने लिया है पिसा गरम मसाला। 1 टीस्पून सौंफ और 1 टीस्पून ही मैंने ज़ीरा लिया है। एक प्याज ली है मैंने और एक अदरक का टुकड़ा लिया है। हरे धनिया के थोड़े से पत्ते लिए हैं और एक टमाटर, 2 हरी मिर्चें और एक नींबू लिया है। अब हम सूखे मसालों को पीस लेंगे, जिसमें साबुत धनिया, सौंफ और ज़ीरा शामिल है। इसको हमें मोटा दरदरा कूटना है, बस इस तरह से, पूरा बारीक पाउडर नहीं बनाना है। अब एक पैन में हम कुकिंग ऑयल डालेंगे और प्याज फ्राई होने के लिए रखेंगे। जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे और उसको भी फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। अब हम इसमें कीमा शामिल करेंगे। कीमे को हमें इतना भूनना है कि इसका कलर चेंज हो जाए। जब कीमा भुन जाएगा तो फिर हम इसमें टमाटर शामिल करेंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी शामिल करके हम इसको 2 मिनट के लिए ढककर रखेंगे ताकि टमाटर नरम हो जाए। 2 मिनट हो गए हैं। अब हम इसको चेक करते हैं, देखिए टमाटर गल गए हैं। अब हम इसमें शामिल करेंगे मसाले, जो हमने पीस के रखा था वो मसाला भी शामिल करेंगे और इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर 2 मिनट के लिए हम इसको ढककर रखेंगे ताकि इसका सारा ऑयल ऊपर आ जाए। देखें 2 मिनट हो गए हैं, मसाले तो भुन गए और इसका ऑयल भी ऊपर आ गया है। अब हमें ये ऑयल बाहर निकाल लेना है। सारा ऑयल निकालकर अलग कटोरी में जमा कर लेंगे, क्योंकि अगर हम लोबिया के साथ बनाएंगे तो लोबिया सारा ऑयल जज़्ब कर लेगा। क्योंकि जब भी हम कोई दालें या बीन्स का कोई सालन बनाते हैं तो उसमें ऑयल हमें हमेशा अलग कर लेना चाहिए और फिर हमें वो दालें या बीन्स उसमें शामिल करने चाहिए, ताकि फिर वो ऑयल जज़्ब भी नहीं होता है और हम बाद में आसानी से वो ऑयल शामिल कर लेते हैं, जिससे हमारे सालन की रौनक भी बरकरार रहती है। तो इसी तरीके से हम ये मसाला भूनते हुए सारा ऑयल अलग करके कीमे में लोबिया को शामिल करेंगे और 1 गिलास पानी डालकर तकरीबन आधे घंटे के लिए हम इसको पकने के लिए रखेंगे और इतने टाइम में हमारा लोबिया कीमा तैयार हो जाएगा। देखें तैयार हो गया है, पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है इसका और लोबिया भी अच्छी तरह गल गया है। देखिए मैं आपको चेक कराती हूँ, ये देखें लोबिया बिल्कुल अच्छे से गल गया है। अब हम इसमें दही शामिल करेंगे और थोड़ा थोड़ा डालकर दही इसको भूनेंगे। अगर हम दही को पहले डाल देते तो लोबिया गलने में बहुत टाइम लेता, इस वजह से हमने दही को अब आखिर में डाल के भूना है, ताकि लोबिया भी गल गया है और कीमा भी अच्छे से पक गया है। अब दही डालकर इसको भूनेंगे। ये अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें आधा नींबू निचोड़ेंगे, जिससे इसका जायका बहुत ही मज़ेदार हो जाता है। अब हम इसमें हरा मसाला शामिल करेंगे कटी हुई अदरक के साथ और हम इन सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें शामिल करेंगे ऑयल, जो हमने मसाला भूनते वक्त निकाल लिया था। उसको शामिल करने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे। देखें अब ज़बरदस्त लोबिया कीमा तैयार हो गया है। अब करते हैं इसको डिश आउट और तैयार है हमारा ज़बरदस्त लोबिया कीमा, जो मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ही पसंद आएगा। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और साथ ही मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी उन तमाम मेंबर्स का जो हमारी YouTube फैमिली का हिस्सा बने और हमें सब्सक्राइब किया और हमारी हौसला अफजाई की। आप सबकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। मैं अपने तमाम देखने वालों से कहूँगी कि आप इसी तरह हमें लाइक और सब्सक्राइब करते रहें और हमारी हौसला अफजाई करते रहें। यकीन करें, हमें बहुत दिल से खुशी होती है जब आप हमारी मेहनत का सिला लाइक और सब्सक्राइब की सूरत में देते हैं। तो इसी तरह मोहब्बतों से नवाजते रहें। आप सबकी दुआओं के साथ मिलती हूँ अगली वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।